दुबई में मंदिर की ओपनिंग होने से पहले कुछ ऐसा हुआ जिसने दुनिया को हिला कर रख दिया। आप लोग जानते होंगे कि पिछले कई महीनों से दुबई के अंदर एक मंदिर बनाया जा रहा था, लेकिन अब ये मंदिर कंप्लीट हो चुका है और 14 फरवरी को इसकी ओपनिंग भी हो चुकी है, जिसमें पीएम मोदी भी शामिल हुए थे। लेकिन दुबई में मंदिर की ओपनिंग होने से पहले खुदा का एक ऐसा कहर आया, शायद जिसके बारे में पहले किसी ने सोचा नहीं होगा। दरअसल मंदिर की ओपनिंग से पहले दुबई के आसमानों में काली घटा छा गई और दिल दहला देने वाली बिजली चमकने लगी। जरा सोचो, जहाँ सदियों बारिश नहीं होती वहाँ अचानक इतनी बारिश हुई कि लोगों का घर से निकलना मुश्किल हो गया। लेकिन कुछ लोग कहेंगे कि ये तो गजब हो गया, मगर मुसलमानों के यहाँ ये तो एक कयामत की निशानी है और चरवाहों के लिए अल्लाह की तरफ से वार्निंग।